हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं आप सभी के लिए एक पीसी बिल्ड का वीडियो लेके आ चुका हूँ। आज हम एक पीसी बिल्ड करेंगे i7 प्रोसेसर यूज़ करके। तो आज का ये जो पीसी है ये मैं फर्स्ट टाइम बिल्ड कर रहा हूँ i7 प्रोसेसर के साथ, जिसमें मैं नॉर्मल कैबिनेट के साथ एक गेमिंग लुक प्रोवाइड करूँगा RGB फैन लगा के। और आज का ये जो पीसी हम बिल्ड कर रहे हैं इसमें आप गेमिंग, वीडियो एडिटिंग, ऑटोकैड और भी इंजीनियरिंग कोई भी टूल आपको यूज़ करना हो वो भी कर सकते हो, या फिर ऑफिस और स्टडी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज के इस पीसी बिल्ड का बजट हमने अंडर 20,000 ही रखा है। जितने भी कंपोनेंट्स आज के इस पीसी के अंदर हमने यूज़ किया है टोटल 20,000 के अंदर आएगा। और आज के इस पीसी बिल्ड का जो मेन मोटिव है वो ये है कि हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि कम बजट के अंदर थर्ड जनरेशन, फोर्थ जनरेशन के प्रोसेसर भी इतने कैपेबल है अभी भी कि आपके जो नॉर्मल डे के जो टास्क है या फिर अगर वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो ये सब टास्क अभी भी ये प्रोसेसर हैंडल कर सकते हैं और आने वाले टाइम पे भी इस प्रोसेसर के ऊपर आप काम कर सकते हो। तो इस पीसी को हम यूज़ करेंगे कुछ दिनों तक और आपको हर एक दिन एक नया वीडियो हम प्रोवाइड करेंगे, जिसमें हम इस पीसी के अंदर प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट, फोटोशॉप और ऑटोकैड के कुछ सॉफ्टवेयर्स, इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर्स हो गया और भी कुछ गेम वगैरह खेल के भी हम दिखाएंगे कि कितना अच्छा परफॉर्मेंस हमें इस पीसी के साथ मिलता है। और उसके बाद हम एक नया पीसी भी बनाएंगे 10th जनरेशन का, उसमें भी हम सेम टेस्ट करेंगे और दोनों का कंपैरिजन भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों अभी आप मेरे से डायरेक्ट बात कर सकते हो, वो भी वीडियो कॉल के थ्रू। मेरे वेबसाइट में जाके आपको बस कॉल सौरभ दत्ता ऑप्शन में क्लिक करना है और उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है और वहाँ पे जाके आपको कॉल नाउ का बटन मिल जाएगा। वहाँ पे आप कुछ डिटेल्स डालोगे, जैसे कि आपका व्हाट्सएप नंबर वहाँ पे आप डालोगे। उसके बाद आपको वहाँ पे एक छोटा सा अमाउंट पे करना है। उसके बाद आपका अपॉइंटमेंट रेडी हो जाएगा, अपॉइंटमेंट हमारे पास आ जाएगा और हम आपको मेल के थ्रू या फिर व्हाट्सएप जो नंबर आप प्रोवाइड करोगे वहाँ पे टाइमिंग प्रोवाइड कर दिया जाएगा आपको। और उस टाइम पे आपके साथ मेरा होगा डायरेक्ट वीडियो कॉलिंग पे चैट। तो जल्द से जल्द नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए और मेरा वेबसाइट विजिट कीजिए trexplus.com और अभी जाके अपॉइंटमेंट बुक कीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम कैबिनेट यूज़ करने जा रहे हैं जेब्रोनिक्स का मैग्नेट कैबिनेट। इस कैबिनेट के अंदर हमें ऊपर की तरफ 2 USB 2.0 पोर्ट, 2 हेडफोन जैक, एक हेडफोन के लिए और एक माइक्रोफोन के लिए, और उसके साथ ही एक पावर बटन मिल जाता है। ये जो कैबिनेट है ये कैबिनेट आपको लगभग 1,000 रुपये से 1,500 रुपये के अंदर कहीं भी ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन आपको मिल जाएगा। इसके साथ हम जेब्रोनिक्स का ही SMPS यूज़ करने जा रहे हैं। जेब्रोनिक्स का जो SMPS है उसका वाटेज है 450 वाट और ये आपका पीसी को स्टेबल पावर सप्लाई करता है। और दोस्तों जैसे कि हम इस पीसी के अंदर i7 का पावरफुल प्रोसेसर डाल रहे हैं तो इसलिए हम इसमें नॉर्मल SATA SSD नहीं, हम इसके अंदर M.2 NVMe का SSD डालने वाले हैं, वो भी क्रूशियल का P2 SSD। और इसका स्पीड दोस्तों बहुत ही नॉर्मल SSD से बहुत ज़्यादा होता है। तो इसलिए हमने इस पीसी बिल्ड के लिए ये क्रूशियल का 500 GB NVMe SSD चूज़ किया है। और इसके साथ ही हम कॉन्सिस्टेंट का 8 GB DDR3 हाई स्पीड रैम भी यूज़ करने जा रहे हैं, जिसका स्पीड है 1600 MHz। और इसके साथ ही एकदम लेटेस्ट जेब्रोनिक्स का H61M2 मदरबोर्ड हम इसके अंदर यूज़ करने जा रहे हैं। ये पुराने जेब्रोनिक्स H61 से अलग है क्योंकि इसके अंदर आपको सभी नए जो मदरबोर्ड के अंदर जो भी फीचर्स आ रहे हैं इसके अंदर वो सभी अवेलेबल है। जैसे कि फ्रंट पैनल में 3.0 USB का पोर्ट और M.2 NVMe SSD इसके साथ आप सपोर्ट
अभी मिल चुका है, तो इसीलिए हम इस मदरबोर्ड को इस बिल्ड के अंदर चूज़ किया है। और इंटरेस्टिंग की बात यह है कि ये मदरबोर्ड आपको 2000 से भी नीचे मिल जाएगा 1 साल के वारंटी के साथ। ये मदरबोर्ड हमारे वेबसाइट में भी अवेलेबल है, तो आप हमारे वेबसाइट में जाके इस मदरबोर्ड को भी परचेस कर सकते हैं। और इसके साथ ही हम यूज़ करने जा रहे हैं i7 का 3rd जनरेशन प्रोसेसर। दोस्तों i7 का 3rd जनरेशन जो प्रोसेसर है, इसमें बहुत सारे वेरिएंट आते हैं, के वर्जन और नॉन के वर्जन, बहुत सारे ऐसे वेरिएंट आपको मिल जाएंगे। मैं उनके बारे में बात नहीं करूँगा ज़्यादा, क्योंकि ये ओल्ड प्रोसेसर होते हैं और इसको कंपनियां फिर से रिफर्वरिश करके मार्केट में सेल कर रहे हैं। तो इसका अगर कोई भी अगर ऐसा आपको मिले कि के वर्जन मिला या फिर नॉन के वर्जन हुआ, कोई भी अगर नॉर्मल वर्जन भी हुआ कि वो i7 का अगर 3rd जनरेशन है, तो बिलीव मी दोस्तों, आप कोई भी i7 का प्रोसेसर 3rd जनरेशन हो या फिर 4th जनरेशन, जिस जनरेशन में आप पीसी बना रहे हो, कोई भी प्रोसेसर ले लीजिए i7 का, वो आपको पीसी को एकदम सुपर हाई स्पीड प्रोवाइड करेगा। इस प्रोसेसर के साथ आपको कोई भी फ़ैन नहीं मिलेगा, अलग से आपको फ़ैन परचेस करना होता है। तो मैंने इस बिल्ड के अंदर इंटेल का ओरिजिनल फ़ैन परचेस किया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये i3 लिखा हुआ है ज़रूर, लेकिन ये बस i3 के लिए नहीं, यही फ़ैन आप i3, i5, i7 किसी भी प्रोसेसर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो। और आज के इस पीसी बिल्ड में लास्ट और फाइनल जो प्रोडक्ट है वो है RGB फ़ैन। ये RGB फ़ैन मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इस पीसी को थोड़ा गेमिंग लुक भी प्रोवाइड करना था। तो चलिए दोस्तों, अभी इन सभी प्रोडक्ट को एक साथ यूज़ करके हम एक गेमिंग पीसी बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इस कैबिनेट को ओपन करेंगे दोनों साइड से। इनके दोनों साइड का जो पैनल है, साइड पैनल्स, इनको हम निकालेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हो, कैबिनेट के जो साइड पैनल है दोनों ही हमने यहाँ पे निकाल दिया है। अभी हम मदरबोर्ड को अनबॉक्स करेंगे। तो जैसे कि हम इस पीसी में Zebronics का H61M2 मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं, तो इस मदरबोर्ड के साथ हमें एक IO शील्ड, एक SATA केबल, ड्राइवर डिस्क, कुछ यूज़र मैनुअल गाइड भी देखने को मिल जाता है और आखिर में हमें देखने को मिलता है Zebronics का मदरबोर्ड। तो चलिए जल्द से जल्द इस मदरबोर्ड को, पैकेट को भी हम ओपन कर लेते हैं। मदरबोर्ड को तो हमने बॉक्स से निकाल लिया है, अभी हम प्रोसेसर को अनबॉक्स करेंगे। तो प्रोसेसर को निकालने के बाद प्रोसेसर कुछ इस तरीके का दिखता है। और जैसे कि ये एक रिफर्बिश प्रोसेसर है, तो इसके अंदर हमें कोई भी यूज़र मैनुअल गाइड देखने को मिलता नहीं है। तो अभी हम मदरबोर्ड के प्रोसेसर होल्डर को निकालेंगे और यहाँ पे प्रोसेसर को सेट कर देंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को मालूम है, इस पीसी के अंदर हम इंटेल का ओरिजिनल फ़ैन यूज़ कर रहे हैं और इसके साथ आपको हीटसिंक मिल जाता है फ़ैन के साथ ही। लेकिन मैं एक्स्ट्रा कूलिंग के लिए, क्योंकि मैं इस पीसी को हाई एंड टास्क के लिए यूज़ करने वाला हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे एक्सटर्नल हीटसिंक जेल यूज़ करने वाला हूँ। और ये रहा दोस्तों हमारा फ़ैन। अभी हम इस फ़ैन को प्रोसेसर के ऊपर रख के इन फ़ैन के चारों साइड में जो क्लिप है उनको दबा के मैं लॉक कर दूंगा। और लॉक करके मैं पीछे से भी देख लूँगा कि सही से लॉक हुआ है कि नहीं। तो यहाँ तक तो हमारा मदरबोर्ड रेडी है, लेकिन अभी इसके अंदर हम रैम को लगाएंगे। तो सबसे पहले रैम का जो बॉक्स है, बॉक्स के अंदर से हम रैम को बाहर निकालेंगे। तो दोस्तों ये रहा कॉन्सिस्टेंट का 8GB 1600 मेगाहर्ट्ज का रैम। अभी हम मदरबोर्ड के अंदर रैम होल्डर को लूज करके वहाँ पे रैम लगाएंगे। रैम को लगाने के बाद प्रोसेसर के ऊपर जो हमने CPU फैन लगाया था उसका कनेक्शन अभी मदरबोर्ड के साथ कर देंगे। अभी दोस्तों हमारा पीसी एकदम चलने के लिए तैयार है, लेकिन अभी तक हमने इसके अंदर SSD डाला नहीं है। तो अभी हम SSD को अनबॉक्स करेंगे, उसके बाद हम SSD को मदरबोर्ड के अंदर इंसर्ट करेंगे। SSD हमने इस पीसी के अंदर M.2 यानी NVMe SSD यूज़ किया है, तो इसलिए हमें पहले मदरबोर्ड के अंदर लगा हुआ M.2 के स्लॉट के बगल में एक स्क्रू मिलेगा, उसको पहले स्क्रू ड्राइवर से ढीला करेंगे। उसके बाद
SSD को लगा के फिर से स्क्रू को टाइट कर देंगे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। अभी दोस्तों हमारा मदरबोर्ड का सेटअप एकदम तैयार हो चुका है। अभी इसको हम कैबिनेट के अंदर लगाएंगे। तो उससे पहले कैबिनेट के साथ हमें कुछ स्क्रू भी मिले थे, उसको पहले हम कैबिनेट से डिटैच करेंगे। अभी दोस्तों मदरबोर्ड के साथ जो आईओ शील्ड मिला था उसको कैबिनेट के अंदर अच्छी तरीके से फिट करेंगे। आईओ शील्ड फिट होने के बाद कैबिनेट कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। लेकिन मदरबोर्ड को इंसर्ट करने से पहले हम इसके अंदर SMP यानी पावर सप्लाई यूनिट को इंस्टॉल करेंगे। अभी बस हमने SMP को कैबिनेट के अंदर रखा है। अभी हम कैबिनेट के साथ जो स्क्रू मिले थे उनको हम ओपन करके एक कंटेनर के अंदर रखेंगे। उसके बाद हम SMP को कैबिनेट के अंदर इन स्क्रू की मदद से टाइट देंगे। तो अभी हमारा SMP कैबिनेट के अंदर प्रॉपर तरीके से सेट हो चुका है। अभी हम स्क्रू के कंटेनर से गोल्डन कलर के मदरबोर्ड होल्डर स्क्रू को निकालेंगे और उसको सबसे पहले कैबिनेट के अंदर अच्छी तरीके से टाइट देंगे। और भी अच्छी तरीके से टाइट देने के लिए मैं यहाँ पे प्लस का यूज कर रहा हूँ। अभी हम मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर अच्छी तरीके से अलाइन करेंगे और कंटेनर से मदरबोर्ड को लगाने वाला स्क्रू चूज करेंगे और फिर स्क्रू ड्राइवर की मदद से अच्छी तरीके से कैबिनेट के साथ टाइट कर देंगे। तो यहाँ तक तो हमारा पीसी एकदम प्रॉपर तरीके से तैयार हो चुका है। अभी बस हमें SMP के वायर्स का कनेक्शन और फ्रंट पैनल का जो कनेक्शन है वो करना बाकी है। तो दोस्तों ये प्रोसेस कुछ ज़्यादा ही लंबा है, तो मैंने इसलिए इस प्रोसेस को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। लेकिन मैं इस प्रोसेस का एक डिटेल वीडियो मेरे YouTube चैनल के ऊपर बहुत दिन पहले ही अपलोड कर दिया है कि कौन सा वायर किस जगह पे जाके लगेगा। तो आप हमारे YouTube चैनल के अंदर जाओ और वो वीडियो ढूंढ के दिखाओ जो हमने बनाया था फ्रंट पैनल और SMP के मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन का। 6 साल हो चुका है मैं पीसी बिल्ड कर रहा हूँ, लेकिन आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने पीसी बनाया और वो पीसी चला नहीं। फिर भी एक बार क्रॉस चेकिंग करना जरूरी है, तो मैंने चेक कर लिया है और प्रॉपर कनेक्शन है ये वेरीफाइड भी कर लिया है। अभी मैं इस कैबिनेट के बैक साइड में जो साइड पैनल है उसको मैं वापस लगाऊंगा। तो जैसा कि आपको वीडियो में पहले ही बताया था कि मैं इस पीसी को एक गेमिंग लुक भी प्रोवाइड करना चाहता हूँ, तो इसलिए मैंने चूज किया है एक RGB फैन। दोस्तों ये एक जेनेरिक फैन है, इसका प्राइस 400 से लेके 500 के अंदर आपको मिल जाएगा। आप इस फैन को मेरे वेबसाइट trexplus.com में जाकर भी परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों ये फैन सिंगल साइड RGB नहीं, ये डुअल साइड RGB है, मतलब कि आपके फैन के दोनों साइड में ही साइमल्टेनियसली रैंडम वाइज चेंज होता रहेगा। बस इतना ही नहीं दोस्तों, इस RGB फैन के अंदर हमें बहुत सारे RGB मोड भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे हो। तो चलिए दोस्तों, जल्द से जल्द हम इस फैन को कैबिनेट के अंदर लगा लेते हैं।
लेकिन उससे पहले इसके साथ जो स्क्रू हमें मिले थे उनको बाहर कर लेते स्क्रू के पैकेट से। अभी हम कैबिनेट के अंदर फैन को इंस्टॉल करने के लिए एकदम रेडी है। तो कैबिनेट के साइड पैनल के साथ हमने फैन को बहुत ही अच्छी तरीके से टाइट कर दिया है। अभी हम फैन के वायर्स का कनेक्शन एसएमपीएस के वायर के साथ करेंगे। और जैसा कि आप देख रहे हो, कैबिनेट के अंदर जो साइड पैनल पे हमने फैन इंस्टॉल किया है वो भी कितना खूबसूरत लग रहा है। और इस पीसी को हमने बहुत ही चीप प्राइस के अंदर भी बना लिया है। और जैसे कि हमने इस पीसी को ऑन भी किया था और इसका कनेक्शन भी प्रॉपर तरीके से हो चुका है और मॉनिटर में मदरबोर्ड का लोगो भी आ चुका है। अगर दोस्तों आपको भी सेम टू सेम ऐसा ही पीसी बिल्ड करना है तो मैंने इस पीसी को बिल्ड करने के लिए जितने भी कंपोनेंट यूज किया है उन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके हमारा वीडियो वॉच करते हुए ऐसे ही पीसी बना सकते हो। दोस्तों मुझे तो बहुत दुख हो रहा है कि आज का ये वीडियो यहीं पे ही खत्म हो गया, लेकिन मैं नेक्स्ट डे फिर से वापस जरूर आऊंगा आपके साथ बातचीत करने के लिए। उस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा इस पीसी के अंदर एडोबी फोटोशॉप, प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट्स चलाकर। उन वीडियो को देखने के लिए जल्द से जल्द हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो आपके दिल तक पहुंचा है तो एक लाइक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपका कोई भी दोस्त ऐसे ही पीसी बिल्ड में इंटरेस्ट रखता हो तो उसके साथ भी ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और नीचे कमेंट कर दीजिए, क्योंकि मैं हर एक कमेंट को मैं अपना टाइम लगा के जरूर पढ़ता हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोगों का कमेंट पढ़ने में। और आप लोगों में से जो मेरे नए व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं बता दूं, मेरा नाम है सौरभ और अभी तक आप देख रहे थे एवा टेक्नोलॉजी का वीडियो। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।